हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल द हेल्पिंग हैंड। सो आज का जो एक वीडियो है जो कि बहुत ही स्मॉल वीडियो है, लड़के यूज़ करना चाहे तो ना भी करें। कमेंट सेक्शन में लिखने की ज़रूरत नहीं है कि लड़कों के लिए क्या चीज़ होती है क्या नहीं, आपको ही नहीं होती है डिसाइड करने वाले। सो होंठ, हमारे होंठों का स्पेशल केयर रिक्वायर्ड होता है समर में। जैसे कि समर में टैनिंग स्किन की होती है, वैसे हमारे होंठ भी डार्कन हो सकते हैं। तो अपने लिप्स को अगर पिंक रखना चाहते हैं आप, ये रेमेडी फॉलो करिए एंड लास्ट में मुझे रिजल्ट बताइए कि आपका लिप्स पिंक हुआ या नहीं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो आज जो लिप्स को पिंक करने के लिए हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो काफ़ी सिंपल है, बहुत ही ईजीली आपके घर में मिल जाएंगे। जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है शुगर, जो कि है ये। इसमें मैंने काफ़ी कम मात्रा में शुगर डाली हुई है। जो सेकंड इंग्रेडिएंट है वो है थोड़ा सा ग्लिसरीन एंड जो थर्ड इंग्रेडिएंट है वो है थोड़ा सा क्लिनजिंग मिल्क। ये तीनों चीज़ों को लेके एक बोल में मिलाना है, अच्छे से एक पेस्ट बनाना है और लिप्स से अप्लाई करके स्क्रब करना है। सो ये लिप स्क्रब को बनाने के लिए एक बोल में थोड़ी सी शक्कर लेना है। इसमें बहुत ही कम अमाउंट का, लाइक 1 to 2, 3 ड्रॉप्स ग्लिसरीन डालना है एंड देन एड अ पिंच ऑफ क्लिनजिंग मिल्क। ये कुछ ऐसा दिखेगा आपको, इसे अपने फिंगर्स की मदद से आपको जस्ट इसे अच्छे से घुमाइए घुमाइए घुमाइए, पेस्ट बनाना है इसका हमें। जो नेक्स्ट स्टेप होगी आपकी वो होगी कि पेस्ट को लेके अपने लिप्स पे लगा के स्क्रब करना है। सर्कुलर मोशंस में स्क्रब करते जाइए अच्छे से। जैसे ही आपका स्क्रब पूरी तरह से हो जाए और आप सेटिस्फाई हो जाए तो इसे एक टॉवल के मदद से पोंछ लीजिए। आप देख सकते हैं कि ब्लड सर्कुलेशन हुआ है एंड मेरे डेड स्किन सेल्स लिप से निकल गए हैं और ये काफी पिंक लगे हैं। अब लेट मी गिव यू अ क्लोज व्यू ऑफ दिस। सो इस क्लोज व्यू में आप देख सकते हैं कि मेरे लिप्स कितने पिंक हो गए हैं कंपेयर टू जब मैं स्क्रब लगाने के पहले आपको दिखाया था लिप्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो गाइस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि आप और कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं। एंड प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम निहाल.20.148। थैंक यू गाइस।